नमस्कार। जवाई बांध से जुड़ी एक अपडेट सामने आ रही है। जवाई बांध का जल स्तर लगातार बढ़ता हुआ दर्ज किया जा रहा है। साथ ही राजस्थान के किन किन जिलों में होगी भारी बारिश, जानेंगे इस वीडियो में पूरी अपडेट। तो वीडियो को लाइक और शेयर करते हुए हमें अपना जिला व गाँव कमेंट करना ना भूले। जवाई बांध के कैशमेट एरिया में छिटपुट बारिश होने के कारण जवाई बांध का जल स्तर लगातार बढ़ता हुआ दर्ज किया जा रहा है। साथ ही मौसम विभाग के अनुसार अगले 2 दिनों तक इन जिलों में छिटपुट बारिश हो सकती है। कोटा, अजमेर, भीलवाड़ा, बांसवाड़ा, बीकानेर, जोधपुर, पाली, सिरोही समेत आसपास के कई इलाकों में छिटपुट बारिश तो कहीं तेज बारिश होने के आसार जताए हैं। वहीं पश्चिमी राजस्थान के कुछ इलाकों में तेज बारिश तो कहीं बिजली गिरने की आशंका जताई है। वहीं जवाई बांध जल स्तर की बात करें तो नानाबेड़ा नदी से लगातार पानी की आवक हो रही है। जवाई बांध के अंदर अगले 24 घंटों में मूसलाधार बारिश होने के कारण जवाई बांध में पानी की आवक लगातार हो रही है। यदि अभी जवाई बांध जल स्तर की बात करें तो 15.10 फीट पूरा हो चुका है। साथ ही देश भर की कई नदियां उफान पर चल रही हैं। आप भी सुरक्षित रहे, अपने घर पर रहे, नदी नालों पर न जाए। जवाई बांध और राजस्थान मौसम से जुड़ी अपडेट इसी चैनल पर मिलती रहेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। योर रिपोर्ट TMB न्यूज।